अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, हाजिर हूँ आपकी खिदमत में पाकिस्तान वेदर अपडेट के साथ। नाजरीन, मगरबी हवाओं का ताकतवर सिस्टम आज शाम रात से मुल्क के शुमाली इलाकों में दाखिल होगा। 28 फरवरी से 4 मार्च के दरमियान जबकि बलोचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर और पंजाब के शुमाली इलाकों में बारिश, जबकि अक्सर हिस्सों में ज्वालाबारी और शदीद मौसमी हालात भी पैदा हो सकते हैं। नाजरीन, तफसीलात के मुताबिक पंजाब के शुमाली और वस्ती हिस्सों में 28 फरवरी से लेकर 3 मार्च के दरमियान आज ज्वालाबारी और बारिश के इम्कान होंगे, जिसमें इस्लामाबाद, रावलपिंडी, चिकवाल, तलागंग, खेवड़ा, टेक्सला, सियालकोट, मर्री, गलियात, नारोवाल, डस्का, पसरूर, गुजरात, गुजरावाला, जहलम, खारियां, हाफजाबाद, फतेहजंग, पिंडी घेप, पिंडी बट्टियां, सरगोधा, खुशाब, जोहराबाद, मियांवाली समेत शुमाली और कुछ मगरबी हिस्सों में तेज हवाओं, आंधी के साथ बारिश, कुछ इलाकों में मूसलाधार बारिश और ज्वालाबारी का भी इम्कान है। वस्ती और शामिल मशरक पंजाब, जिसमें मुरीद के वजीराबाद, शाहकोट, फैसलाबाद, जड़ांवाला, सांगला, हल, चन्यूट, झंग, समंदरी, टोबा टेक सिंह, गुजरा, लाहौर, कसूर, औकाड़ा, शेखोपुरा, ननकाना साहब, कमुनकी, मंडी बहाउद्दीन, कहीं कहीं हल्की से दरमियानी और इक्का दुक्का मकाम पर तेज बारिश, ज्वालाबारी। इसके साथ जनूबी पंजाब, रहीम जार खान, बहावलपुर, राजनपुर और गिरदोनवाह में कहीं कहीं बारिश वाले बादल बन सकते हैं। नाजरीन, खैबर पख्तूनख्वा की बात की जाए तो खैबर पख्तूनख्वा में भी अगले 5-4 रोज अक्सर हिस्सों में बारिश और ज्वालाबारी का इम्कान, जिसमें कोहिस्तान, दीर, बोनीर, तुरगर, शांगला, सवाबी, बटग्राम, हरीपुर, एबटाबाद, सवात, मनसहरा, नरान, कगान, कलाम, शोगरान, चित्राल, मालाकंड, हजारा, बालाकोट, चारसुदा, मर्दान, कोहाट, नौशहरा, बजोड़, करम, वजीरिस्तान, खैबर मोहम्मद और उरकजई, हंगो, करक, बनू, लकी मरवा, टांक, डेरा इस्माइल खान समेत गिरद नवाह के इलाकों में ज्वालाबारी, बारिश और तेज आंधियों का इम्कान है। कुछ जगहों पर शदीद मौसमी हालात का खदशा। नाजरीन, बलोचिस्तान की बात की जाए तो अक्सर इलाकों में बारिश और ज्वालाबारी का इम्कान है, जिसमें लोरालई, तूबा, चकजई, खानजई, कुजकटाप, कान महतरजई, कोयटा, ज़ियारत, पेशीन, शिरानी, कला अब्दुल्ला, कला सैफला, जोब, चमन, मुस्लिम बाग, मस्तोंग, नौकंडी, दालबदीन, हरनई, बरखान, चागी, कोहलू, मूसा खेल, जाफराबाद, नसीराबाद शामिल हैं। बारिश और तेज आंधी का इम्कान है। किसी किसी जगह मूसलाधार बारिश, ज्वालाबारी की भी तवक्का है, जबकि मगरबी बलोचिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में भी बारिश का इम्कान है। इस दौरान जनूबी बलोचिस्तान में कहीं कहीं बारिश वाले बादल बन सकते हैं। नाजरीन, सिंध की बात की जाए तो सिंध के शुमाली और मगरबी मुख्तलिफ हिस्सों में 4 मार्च के दरमियान बारिश वाले बनने वाले बादल के सबब बारिश और आंधी चल सकती है, जिसमें दादू, नौशहरा, फिरोज, पाटीदन, सकरान, शोदादपुर, मोरो, गोरख, हल स्टेशन, सखर, लड़काना, रोहड़ी, खैरपुर, लड़काना, कंबर, शोदादपुर, शिकारपुर, घोटकी, ढरकी, कश्मोर और गिरदोनवाह में कहीं कहीं बारिश, जबकि एक मकाम पर ज्वालाबारी भी हो सकती है। इस दौरान नूरियाबाद के करीब बनने वाले बादल के सबब हैदराबाद में भी कुछ इम्कान होंगे, जबकि कराची के शुमाल और शुमाल मशरकी हिस्सों पर बारिश वाले बादल बन सकते हैं, जो कि शहर के इंतहाई शुमाली इलाकों में आंधी और कहीं कहीं बूंदाबांदी का सबब बन सकते हैं। इस दौरान कश्मीर और गिलगित की अक्सर वादियों में मूसलाधार बारिश, ज्वालाबारी और शदीद मौसमी हालात पैदा हो सकते हैं। इसके साथ ही नाजरीन इजाज़त चाहते हैं। अल्लाह हाफिज़।